हेलो फ्रेंड्स, तो आज सुबह मुझे ये 2 पार्सल रिसीव हुए। तो मैंने सोचा चलो इनके अनबॉक्सिंग भी कर लेती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ कि मैंने क्या मंगाया है। तो मैंने ये मंगाया है मीशो से सूट, जो कि मुझे पड़ा है 303 रुपये का। तो देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। 303 रुपये में एक कुर्ती भी नहीं आती। यहाँ पे मैंने सूट मंगाया, तो चलो हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसको खोल के देखा है, तो ये है पर्पल कलर के। इसके गले में, पूरी गले में कढ़ाई है और हाथ के बाजुओं में भी कढ़ाई की गई है। तो ये सूट कुछ इस तरीके का है। और ये रहा इसका दुपट्टा काफ़ी हल्का है और अलग कलर का है। और ये रही इसकी पैंट, जो कि इसकी कमर में पूरा इलास्टिक लगा हुआ है और